काली ठारू वर्षा भयंकर पूरा होता। तो आज देखो केते जोर पूरा खरा उठे पूरा मुंड कौन हो जाऊँ खरा माने पूरा भयंकर खरा 2 दिन है लगातार वर्षा चलता। घर कम चलती आम घर पाखे। तो आज हूँ संडे तो आज मुझे संडे तो आज भाविली कि आउ डेरी कर ब्लॉग टाक स्टार्ट करेंगे। तो ये ब्लॉगटा मुझे स्टार्ट करुँची। तो हे हेलो यूट्यूब फैमिली केमती अच्छे आपने आशा करुँची भल थी मुझे बहुत बढ़िया अच्छी। तो चलते आज ब्लॉग स्टार्ट करिए। आज दिन ब्लॉग केमी कौन कौटू स्टार्ट होची ब्लॉग कनेक्ट हूँ। तो जो मैंने चैनल नुआ अच्छे जल्दी जाकि सब्सक्राइब कर तले बेल आइकन प्रेस कर जहाँफल आप मोर आगे आस बहुत सारा इंटरेस्टिंग वीडियो नोटिफिकेशन पहुँची। तो जमती भी जानी थे कि ले ऑफ चली पूरा अलग प्रकार छुट्टीटा पूरा खाड़ हो जाए तो इग्नोर करूँ। जमती प्राय देखुवे आईटी इंडस्ट्री वाला बुझीपारे कि ओनली केवल मो भाषाटा। तो आपने जानते कि आईटी इंडस्ट्री ले ऑफ चलती बहुत मात्रा रे ले ऑफ चलती पाखापाखि गोटे गोटे दिन में माने गोटे गोटे कंपनी 20,000 15,000 19,000 एमती एम्प्लॉई काढ़ुची। तो कौन केमती होगा को सिचुएसन तो बहुत बर्तमान क्रिटिकल। तो धीरे धीरे तार सिचुएसन माने हल्का हम किसी ओरिड हबार नहीं माने जो मानकर माने जाऊँच भी से माने पुणी आउ थे एक्सपीरियंस जेहतु थी तो से माने आउ अलग कंपनी रे बेसी बड़ कंपनी ना भी छोट कंपनी ट्राए करूँ एम सब कथा। तो सिचुएसन तो अपडाउन रहिबो। तो ता सहित सिचुएसन सहित आमको ताल देकी चलिया पड़ो। तो थंडा पूरा मत भयंकर हो जाए कल राति जेहतु 2 दिन पूरा वर्षा लगी रही था। तो अवस्था पूरा सांघातिक से लगी पूरा भल लगुनि कि पूरा ब्लॉग करने इच्छा होनी। तो जेहेतु 2 दिन है ब्लॉगटा बंद है तो भाविली कि करिया 2टा खंडे ब्लॉग देखिली जहाँफल टे मोटिवेट फील है। तो से लगे ब्लॉग आरंभ करदेली जहाँ जमी कंटेंट हम टे देखने मोर गाड़ीटा खरारे थुआई पूरा भयंकर खरा हो मशारी फसारी खोलदे बहुत टाइम लेट है मुझे आज लेट उठी कहीं जेहतु वर्षा हो गला कल राति प्रबल जोर निद भी है। तो पूरा शोक लेट उठिली पाखापाखि 9:30 उठिली। तो चाह फा पी पूरा रेडी हो मशारी फसारी उठे पड़ो जेहेतु मार पूजा स्टार्ट हो गला। तो तार भी कम सब लेट हो गला। तो से लगी पूजा ए सरला तार तो से आसो ऊपर को माने पूजा करने। तो से लगे मशारी फसारी उठे दो ना बहे पार्टी कर सकाल भंगालुआ वाला आसगले आम गड़ी। Many unbearable hours later. तो मैं जाकि मार्केट रू नहीं आसली चिकेन गोटे प्रबल बड़ बड़ है तो क्लिपटा लगे दी। तो मुझे मार्केट रू जाकि चिकेन नहीं आसली। तो ये आमर बना हे चिकेन। तो जी फटाफट माँ के बाट कौन व्यवस्था कला जा देखा। तो टाइम बर्तमान लेट हो गला तो से लगे फटाफट जाकि आरेंजमेंट करवा। तो सी बाकी सब मसला वगैरह सब बन सारे खाली मत बनवार अच्छी मसला कषिकी। तो जीवा फटाफट जाकि चिकेनटा बनवा मैरिनेट हो पूरा आज बढ़िया बढ़िया पीस दे पूरा साइज पीस गुड़ा। आमर ये आलू सतुला चलती देखिपे भलसे गोल दबा लगी आस आलू पकई दी माँ पलई से आलू लगला ये ब्लॉग रे कहीकि बेजित करी रह। तो आम आलू गुड़ा अलमोस्ट हो सारे। तो आलू गुड़ा को आम काढ़ीदेलु ये। तो ये रहा आमर पियाज और टमाटर कटा होता रहा आमर अदा रसुण पेस्ट। तो कढ़ई तातिला आमर ये बाकी टे चीनी आउ जीरा तेजपत्र आउ काठ मसला पकईदे। चीनी पड़ सारी अल्प टे जीरा काठ मसला रहा आमर यहाँ हूँ गरम मसला लवंग आउ कौन गोलमरीच तेजपत्र कंचा लंका। तो आमर हो सारा शुखिला मसला सब हो सारा। तो आम पकईदे पियाज कलरटा मस्त कलरटा हम जना पड़ी जेहेतु चीनीटा टे अधिका कुहुड़ी किना ये तो लगे कलरटा लगुच भल हल्ला परिका
ଦେଖାଯାଉ କ'ଣ ହେଉଛି। तो पियाजर कलर आपण मैंने देखिए जापे रेड हो आसलानी। तो सबुदिन तो आमर सेम प्रणाली रोसई हो आज टी डिफरेन्ट प्रणाली रोसई करा देखिए कौन केमती लगुच तो आम खाइबा तो जहाँ जमी चलो। तो पियाज भलसे भाजी सारापर आम चिकेन पकेबा ताकू भलसे टी पियाज सहित टी सतुड़ा तापर पकेबा मसला। तो पियाज तो आमर 60% 70% पूरा सतुला हो सारा। तो बेसी सतुड़े भल लगे तो ये आम चिकेन टा पकईकी भलसे टी सतुड़ा। गोड़ चियाना गला रे बापा। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। चिकेन आसीगला देखो तो चिकेन कलर आपण मैंने देखिए जानीपे। तो ये आम पकईदबा पियाज रेडी। तो पूरा हाई फ्लेम रे दिया गैस। तो डेरी नक भलसे टी कसिया लगुच। तो आज चिकेन टा टे स्वादिष्ट है परिका कौन हो कौन ना रोसई पर जना पड़ो कौन केमती टेस्ट हो। तो से पर्यटन चैनल बनी रुहत जो मैंने चैनल को सब्सक्राइब करना जल्दी जाकि सब्सक्राइब कर तौर बेल आइकन प्रेस कर जब आप मोर आगे आस बहुत सारा वीडियो नोटिफिकेशन पहुँच। तो आपको आम भलसे टी पियाज सतुड़ा बहुत समय धरिकी। आम चिकेन जो भाई देखा खाली पखाल भात टे चिकेन पूरा अलग प्रकार लगे। आधे कौन मसला मसली कौन तो पड़ी ना फिर चिकेन बास्ना पूरा अलग प्रकार घाटुची। ये हल्का हल्का लंका पूरा चिरा होगी पड़ी आपने देखिपे पियाज पूरा पड़ी आधे चिकेन रे। तो एमती किसी चिकेन दृश्य पखाल खाली दरकार आगे दरकार नहीं। अलमोस्ट हो सारे मसला पकईदे पहले आमर पेस्ट अदा रसुण पेस्ट। तो आमर तो चिकेन हो सारी आमर अदा रसुण पेस्ट पड़ जाइए कंचा लंका सॉरी आमर चिली पाउडर हलदी गुंड आउ लुण पड़ सारी। तो जोरसोर कषा चली। तो ये आम टाइम आसीगला टमाटर पकेबार। तो टमाटर सब जहाँ कटा सब पकईद। तो किस समय चिकेन टाक घोड़े देते भलसे सीझापी अलरेडी मोर चिकेन सीझी सारी बट अल्प टे जो सीझापी अच्छी तो से मसला कषा सागर सीझीज। मुझे भूली जाइली आम चिकेन मसला पकईवाई। तो से लगे आम चिकेन मसला जेहतु ना तो लगे मीट मसला अच्छी तो मीट मसला पकईदे बस भलसे गोलीदे। तो आम गोला सरी भलसे तो अलमोस्ट हो सारे एमती आपने देखिपे। तो ये कषा रहा आमर खिया हम ए कषार तापर आम तरकारी पानी देदेबा। ए आमर पानी दिया सरी समय फुटापी जी समय लगे तापर आमर हो तरकारी प्रस्तुति। किस समय घोड़े रखी किस समय तो भलसे झोलटा फुटला तरकारी टेस्ट आसो। Many unbearable hours later. जमती जानी रामनवमी पर हनुमान बाहरती। तो ये आमर हनुमान बाहरी गले। तो मु पूरा चिकेन खाई पूरा मस्त किना शोई पड़ी। मो आखि देखी आपने देखी जापे। तो चिकेन टा पूरा अलग प्रकार होता है। तरतर माने चिकेन टा सारिकी तापर ब्लॉग टा कंटिन्यू करने को मोर मन नहीं। तो ये तो थिला आज डे रो गोटे चिकेन वाला रेसिपी। तो एमती लगे आपण मानक निश्चित कमेंट करी कहे। आउ तो जी भाई ब्लॉग टी को एडिट करवा आरंभ करा बहुत सारा काम रही। तो से ब्लॉग टी को मुझे एंड कर आज ब्लॉग टी को मुझे एंड कर। तो पुणी देखा गोटे नुआ ब्लॉगर से पर्यंत निजर ख्याल रखु निज फैमिली ख्याल रखु।